तो ठीक है, खत्म कर दो इन सबको, सच में खून ना हो जाए। अरे कुत्ता, कहाँ है तू, कहाँ है तू? तेरे दर पर नहीं आऊंगा। You can't heal. He can. Khuda bande mubarak azim jalali naam de Islam jamisi ki. Oh, welcome to the program again. Ji aayan nu, meri ummeed hai ki tusi khushhal vich han. Aaj mere guest hai Harry Das. Harry is a man of many talents. A radio aur TV presenter bhi hai, actor bhi hai, bahut hi acha film director aur producer bhi hai. ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹ ਆਰਟਸ ਔਰ ਕ੍ਰਾਫਟਸ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਰੱਖਦੇ ਹਨ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਸੋ ਵਿਦਆਊਟ ਵੇਸਟਿੰਗ ਐਨੀ ਮੋਰ ਟਾਈਮ, ਲੈਟਸ ਵੈਲਕਮ ਮੈਨ ਆਫ ਮੈਨੀ ਟੈਲੈਂਟਸ ਹੈਰੀ ਜੀ, ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ ਭਾਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ, ਮੁਝੇ ਆਪਣੇ ਇਨਵਾਈਟ ਕੀਆ, ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਅੱਛਾ ਹੈਰੀ ਯਾਰ, ਹੋਰ ਗੱਲਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਪਹਿਲੋਂ ਮੈਨੂੰ ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਡਾਇਲੋਗ ਯਾਰ ਸੁਣਾ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ। ਇਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਨਾ, ਇਹ ਐਕਟਿੰਗ ਇੰਨੀ ਸੋਹਣੀ ਕਰਦਾ ਹੈਗਾ, ਸੋ ਆਪਾਂ ਗਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਹੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਇਹ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਡਾਇਲੋਗ ਨਾ ਸੁਣੀਏ। ਅਬ ਚੱਲ ਯਾਰ, ਔਨ ਦੀ ਸਪੋਟ ਆਪਨੇ ਡਾਲ ਦੀ ਹੈ। ਡਾਇਲੋਗ ਕੌਨ ਸਾ ਬੋਲੂੰ, ਪਰ ਚਲੋ ਮੁਝੇ ਸ਼ਾਹਰੁਖ ਖਾਨ ਕਾ ਮਿਲ ਗਿਆ ਆ ਗਿਆ, ਦਿਲ ਵਾਲੇ ਦੁਲਨੀਆ ਲੈ ਜਾਏਂਗੇ। ਐਸੇ ਹੈ ਕਿ ਸੈਨੋਰੀਟਾ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਸ਼ਹਿਰੋਂ ਮੇ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਬਾਤੇਂ ਹੋਤੀ ਰਹਤੀ ਹੈ। ਤੋ ਯੇ ਹੈ ਭਾਜੀ ਡਾਇਲੋਗ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਸ਼ਹਿਰੋਂ ਮੇ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਬਾਤੇਂ ਹੋਤੀ ਰਹਤੀ ਹੈ। ਤੋ ਆਜ ਯੇ ਡਾਇਲੋਗ ਇਕਦਮ ਆਪਣੇ ਡਾਲਾ, ਤੋ ਦਿਮਾਗ ਮੇ ਯਹੀ ਘੁੰਮਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ, ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ, ਇਤਨੀ ਬੜੀ ਕੰਟਰੀ ਮੇ, ਤੋ ਆਜ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਬਾਤੇਂ ਕਰੇਂਗੇ, ਦਿਲ ਕੀ ਬਾਤੇਂ ਕਰੇਂਗੇ ਔਰ ਦਿਲ ਵਾਲੋ ਸੇ ਬਾਤੇਂ ਕਰੇਂਗੇ। ਹਾਲੇਲੂਯਾ, ਆਪਾਂ ਉਸ ਦੁਨੀਆ ਬਾਰੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਜਿੱਥੇ ਹਮੇਸ਼ਾ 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 ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਜੀ। ਸੋ ਦੱਸੋ ਹੈਰੀ, ਵਟਸ ਅ ਸੀਕਰੇਟ ਬਿਹਾਈਂਡ ਸੋ ਮੈਨੀ ਟੈਲੈਂਟਸ ਯਾਰ? ਸੇ ਗੋਡਸ ਬਲੈਸਿੰਗ ਭਾਜੀ, ਗੋਡਸ ਬਲੈਸਿੰਗ। ਜਬ ਖੁਦਾਵੰਦ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹਤਾ ਹੈ, ਵੋ ਮੁਝੇ ਵੀ ਆਪਕੋ ਵੀ ਔਰ ਸੁਣਨੇ ਵਾਲੇ ਦੇਖਣੇ ਵਾਲੇ ਕੋ ਵੀ, ਖੁਦਾ ਨੇ ਜੋ ਵੀ ਹਮੇ ਟੈਲੈਂਟ ਦੇ, ਵੋ ਪਹਿਲੇ ਭਰ ਲੇਤਾ ਹੈ ਕਿ ਯੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਕੇ ਲਈ ਤੁਮੇ ਅਗਰ ਦਿਆ ਗਿਆ ਤੋ ਵੋ ਇਸੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੇਗਾ। ਇਟ ਸੀਮਸ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ ਹਰੀ, ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਮਰਜ਼ੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਿੱਟ ਦਈਏ, ਹਾਂਜੀ, ਤੂੰ ਉਹਦਾ ਹੀ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ। ਬਲੈਸਿੰਗ ਅਗੇਨ ਖੁਦਾ ਭਾਜੀ, ਬਲੈਸਿੰਗ ਅਗੇਨ। ਬਲਕਿ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਹਮ ਸਭੀ, ਮੈਂ ਕਿਆ ਕਹੂੰ, ਮੈਂ ਬੜੀ ਬਾਤੇਂ ਨਹੀਂ ਕਰੂੰਗਾ, ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਕਰੂੰਗਾ। ਖੁਦਾ ਨੇ ਦਿਆ ਔਰ ਖੁਦਾ ਕੇ ਲਈ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਤੋ ਬਸ ਉਹ ਲੈਣੇ ਵਾਲਾ ਵੀ ਵੋਈ ਹੈ, ਦੇਣੇ ਵਾਲਾ ਵੀ ਵੋਈ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਜਾਂ ਫਿਟ ਹੋ ਜਾਤਾ ਹੂੰ, ਮੈਂ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਸਮਝਤਾ ਹੂੰ, ਅਗਰ ਆਜ ਇਸ ਛੋਟੇ ਸੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਮੇਂ ਵੀ ਮੈਂ ਛੋਟਾ ਸਾ ਰੋਲ ਅਗਰ ਅਦਾ ਕਰ ਸਕੂੰ, ਫਿਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੋ ਖੁਦਾ ਕੀ ਬਲੈਸਿੰਗ ਹੈ। ਇਹ ਕਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਹੈਰੀ, ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ, ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਅੰਦਰੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਟੈਲੈਂਟ ਜਾਂ ਅੰਦਰੋਂ ਸ਼ੌਕ ਜਾਂ ਅੰਦਰੋਂ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਇਹ ਕਦੋਂ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੋਈ ਹੈ? ਹਾਂ, ਇਹ ਬਾਤ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ, ਇਹ ਜੋ ਟੈਲੈਂਟ ਹੈ ਨਾ ਭਾਅ ਜੀ, ਕਈ ਵਾਰ ਹਮ ਸਮੇਂ ਹੋਤਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਹਮੇ ਪਹਿਚਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ। ਜੈਸੇ ਹੀਰਾ ਪੜਾ ਹੋਤਾ, ਉਸਕੋ ਪਰਖਨੇ ਵਾਲਾ ਮਿਲ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਏ। ਔਰ ਟਾਈਮ ਟੂ ਟਾਈਮ, ਜੈਸੇ ਮੁਝੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਥਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਕਿਆ ਹੈ, ਔਰ ਕੁਛ ਹੋਤੇ ਹੋਏ ਵੀ ਮੈਂ ਉਸੇ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਪਾ ਰਹਾ ਥਾ। ਟਾਈਮ ਟੂ ਟਾਈਮ ਮੁਝੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕੇ ਐਸੇ ਲੋਕ ਮਿਲੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੁਝੇ ਕਹਤੇ ਗ੍ਰਾਇੰਡ ਕੀਆ, ਮੁਝੇ ਬਣਾਇਆ, ਮੁਝੇ ਜੋ ਫਜ਼ੂਲ ਕੀ ਪੱਤੀਆਂ ਥੀ ਉਸੇ ਕਾਟ ਦਿਆ, ਔਰ ਮੁਝੇ ਪਰਖਾ, ਔਰ ਮੁਝੇ ਇੱਕ ਉਸ ਲਾਈਕ ਬਣਾਇਆ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਚੀਜ਼ੇ ਮੈਂ ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਵੋ ਕਰ ਸਕੂੰ। ਫੋਰ ਇਗਜ਼ਾਮਪਲ, ਆਪਨੇ ਇਸ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਰੋਲ ਅਪਲਾਈ ਕੀਆ ਆਪਨੇ ਮੁਝੇ, ਔਰ ਜਹਾਂ ਤੱਕ ਮੁਝੇ ਅਗਰ ਪਰਖਾ ਹੈ, ਤੋ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਜਹਾਂ ਪਰ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਅਗਰ ਮੈਂ ਕਈ ਸੇ ਚੀਜ਼ ਸਿੱਖੀ ਹੈ, ਤੋ ਆਪਸੇ ਸਿੱਖੀ ਹੈ। ਔਰ ਯੇ ਨਹੀਂ ਕਿ ਆਪਕੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਮੇਂ ਆਪ ਬੈਠਾ ਹੂੰ, ਅਗਰ ਆਪ ਟੈਲੈਂਟ ਕੀ ਬਾਤ ਕਹੋਗੇ, ਹੈਰੀ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਥਾ ਵੋ ਟੈਲੈਂਟ, ਯਾ ਤੂੰ ਨੇ ਕੀਆ, ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਥਾ ਲੇਕਿਨ ਦੇਖਾ ਆਪਨੇ ਥਾ ਜੀ, ਐਸਾ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਥਾ, ਮੁਝੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਥਾ, ਦੇਖਾ ਆਪਨੇ ਥਾ, ਨਿਕਲਾ ਐਸੇ ਵੋ ਟੈਲੈਂਟ ਆਇਆ। ਐਸੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਔਰ ਕਿਸਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈਰੀ ਤੂੰ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਮੁਝੇ ਲਗਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਦੇਖਣੇ ਵਾਲੋ ਨੇ, ਨਜ਼ਰ ਨੇ ਦੇਖਾ, ਔਰ ਐਸੇ ਹੀ ਸ਼ਾਇਦ ਅੱਜ ਮੈਨੇ ਕਿਸੀ ਕੇ ਅੰਦਰ ਦੇਖਾ, ਉਨਕੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਥਾ, ਤੋ ਮੈਨੇ ਜਬ ਬਤਾਇਆ ਤੋ ਉਹਨੇ ਵੋ ਕਾਮ ਕੀਆ, ਤੋ ਐਸੇ ਟੈਲੈਂਟ ਬਾਰ ਆਤਾ ਭਾਜੀ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਉਹ ਦਿਨ ਕਿ ਜਿਸ ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਰੇਡੀਓ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾ ਕਦਮ ਲਿਆ ਜੀ, ਔਰ ਦੇਖੋ ਖੁਦਾ ਨੇ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਰਕਤ ਪਾ ਕੇ ਕਿੱਥੋਂ ਤਾਂ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਇਆ। ਬਟ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੈਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਬੈਕ ਇਨ ਟੂ ਟਾਈਮ, ਮੈਮਰੀ ਲੇਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ, ਔਰ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਪੈਦਾਇਸ਼ ਕਿੱਥੇ ਹੋਈ, ਕਿਹੜੇ ਘਰਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ, ਔਰ ਭੈਣ ਭਰਾ, ਔਰ ਉਹ ਟਾਈਮ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਸੀਨ ਬਣਾ ਕੇ ਦੱਸੋ ਵੀ ਕੀ ਹੋਇਆ।
जी ये अच्छी बात है। मैं इंडिया से जगाधरी में हरियाणा में पैदा हुआ था, छोटा सा था। फिर पापा मेरे पुलिस में थे, ट्रांसफ़र होती रहती थी। फिर इसे हम मूव ऑन चंडीगढ़ में चले गए, इंडिया का पार्ट है। और चंडीगढ़ से फिर मैं बोन तो मैं हरियाणा में हुआ, लेकिन बचपन से ही मैं छोटा जब था चंडीगढ़ से लेकर मैं बड़ा, ग्रेजुएशन मैंने चंडीगढ़ में ही की अपनी, कंप्लीट की। वहाँ पे मेरी सिस्टर, मेरे मैं दो हम बच्चे अपनी मम्मी के, ब्रदर एंड सिस्टर, और एक हमारा कज़न था भाई, वो भी हमारे साथ था, और मम्मी डैडी। तो ऐसे ही वहाँ से हम पढ़े बड़े और आगे बड़े हुए आगे ऐसे चंडीगढ़ दे विच। चंडीगढ़ से सो पढ़े लिखे उत्थे चंडीगढ़ में। हाँ जी, ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन तुसी उत्थे के कादी केड़े सब्जेक्ट्स की? मैंने फाइन आर्ट्स में की है ग्रेजुएशन अपने, उसमें बिकॉज मुझे पेंटिंग का बहुत शौक था और है। हाँ जी है, और मैं ट्राई करता हूँ कि क्रिएट थिंग्स करूँ। तो जब मैं कंपटीशन में जाता था, पेंटिंग करता था, तो खुदा के ब्लेसिंग है कि उसमें मेरे प्राइज आ फर्स्ट सेकंड आते थे। एक टाइम ऐसा आ गया था भाजी के चंडीगढ़ में एवरी कंपटीशन में मेरा ही प्राइज़ होता था, ओनली बाय द ब्लेसिंग ऑफ गॉड, खुदा की बरकत है। तो वहाँ से लोगों ने कहा यार तेरी तो आर्ट बहुत अच्छी है, तू अच्छा होता है। मैंने कहा यार फर्स्ट आ रहा है। तो ऐसे ऐसे टीचर ने कहा कि तेरे को अपना करियर इसमें बनाना चाहिए, टीचिंग में, फ़ाइन आर्ट्स में होना चाहिए। तो फिर मैंने इसलिए फ़ाइन आर्ट्स करते करते ग्रेजुएशन की कि मैं सोचा कि मैं फ़ाइन आर्ट्स के टीचर बनूंगा, और टीचिंग का मुझे शौक़ था और आज भी है, लेकिन खुदा की मर्ज़ी कुछ और थी। जी ये मैं दसो कि मम एंड डैड का कितना हाथ सी पालन दे विच? नहीं, माँ बाप के बगैर तो कुछ भी नहीं है। जो जहाँ मैं जो हूँ, माँ बाप की बदौलत ही हूँ, उनकी दुआओं से हूँ, उनकी मेहनत से हूँ, और उनका एक दिन का भी एक भी पसीना अगर ना बहा होता तो आज मैं यहाँ ना होता। तो ये दसो कि उन्होंने जी तलीम दिती हैगी, मसीही तलीम तैनू दिती, चर्च लैके गए होने, कुछ ना कुछ वो बारे मैं दसो भी वो किस तरह होया? हाँ जी, मैं छोटा था तो घर में प्रेयर होती थी, तो घर में प्रार्थना की जाती थी। तो उस टाइम समझ नहीं थी भी यार क्रिश्चियनिटी क्या होती है, मसीहत क्या होता है, क्या होता है, सारी चीज़ें नहीं समझती। बस घर में था, मुझे लगता था सारी दुनिया ही ऐसी ही है, पर कोई धर्म है ही नहीं है, मतलब कि हम सभी खुदा में हैं तो खुदा ही प्यार ही करते हैं, बस यही होता था। लेकिन वास्ता बड़े बड़े होते रहे तो फिर समझ आती रही। तो माँ बाप ने हमें सिखाया कि भाई प्यार करो, ऐसे तुम अच्छी चीज़ें सीखोगे अगर खुदा से जुड़े रहोगे। तो फिर इस तरह फिर धीरे धीरे खुदा के घर जाना शुरू किया, वहाँ से हुआ। तो वहाँ पे फिर जाते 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 थे क्योंकि माँ बाप जाते थे, वो ले जाते थे, लेकिन हम होते तो जाते तो थे लेकिन ध्यान नहीं होता था हमारा, उस तरह प्रॉपर नहीं होते थे वो, ऐसे हमारा बचपन टीनेजर और बड़ा वहीं पर हो गए। लेकिन फिर धीरे धीरे के वक्त आया कि जब दिल के दरवाजे पर खुदा ने दस्तक दी, तो ये अबाउट 1995 की बात है। तो उस वेले तुसी उत्थे सी चंडीगढ़ में? हाँ, इंडिया में था, इंडिया, मैं इंडिया में था 1995 में। और वहाँ पे मैं एक ग्रुप था, वहाँ पे हमारे चर्च में यूथ ग्रुप आया था, तो वो उन्होंने बहुत एक्टिव थे, वो बहुत खुदावंद का काम कर रहे थे, तो मैं उस ग्रुप का पार्ट बन गया। तो मुझे शौक था, वो ग्रुप ना हॉलीडेज़ पे ले जाते होते थे, कभी इधर जा कभी उधर, बाहर जाने के शौक में ना मैं ग्रुप का पार्ट बन गया, बल्कि कोई मसीहत का कोई खुदा से लेना देना कुछ नहीं था। तो मैं पार्ट बन गया, मैं कहा चल बाहर जाना पड़ेंगे, घूमेंगे, थोड़े हॉलीडेज हो जाएंगे, दो तीन तीन के दिन बाहर जाएंगे, मस्ती करेंगे। लेकिन वो तीन चार के पाँच पाँच दिन के हफ्ते के जो ग्रुप थे ना वो उस पार्ट में, वो जो वहाँ से मुझे जो ट्रेनिंग मिली ना, वहाँ से फिर 95 में मेरा फिर दरवाज़ा ना दिल के दरवाजे पर दस्तक हुई खुदा ने की जी। कि नहीं कि तुझे मेरे लिए काम करना है। वहाँ से फिर मैंने अपना जीवन दिया, और जब मैं वहाँ से आया ट्रेनिंग नहीं थी, बल्कि जाते थे हॉलीडेज़ के लिए, पर करते अच्छा काम थे, खुदा का काम करते थे और सुनते थे वचन और सुनाते थे। तो वहाँ से फिर वो दिल में मेरे आया। तो जब मैं घर पर आया तो मैं टोटली कम्प्लीटली चेंज था, और मुझे खुद नहीं पता था। जब मैं गया था तो एक यूथ नहीं होता लड़का सा जवानी के दिन में मस्ती करने निकल गया, तो निकल नहीं, जब मैं आया तो मैं वो हैरी नहीं था, बदला हुआ था मैं। अच्छा हैरी, सो दिन बड़े अच्छे है गए जी, और खुदा दी सैलवेशन भी तू आ गया हैगा या खुदा दे विच, चंडीगढ़ रह रहे हैगे हैं, तो सडनली यूके का कितना प्लान बन गया यार? यूके का टू बी ऑनेस्ट शौक सबको ही था जवानी में, यार हम भी विदेश जाएं, बाहर जाएं। एक तो यहाँ की रंग रौनक बहुत देखने को टीवी पे फिल्मों में देखते थे, लेकिन दूसरी बात है जहाँ पे मैं बड़ा हो रहा था तो हर एक कोई अपने करियर के बारे में सोचता है। तो यूथ जब स्टूडेंट होते हैं वो भी ये सोचते हैं यार बाहर जाएं, हमारा करियर बनेगा, वेल स्टडी होगी या हमारी लाइफ बदलेगी, इस तरह की सोच हम हर एक को आज भी सेम ही सोच है जो सभी रखते हैं अपने आप को फ्यूचर में आगे सक्सेस पाने के लिए।
तो ऐसे मेरे भी ड्रीम थे स्टडी के, या तो स्टडी के बेस पर आऊँ या किसी भी तरीके से हूँ। मैं बाहर आना शुरू से आना चाहता था कि मैं आगे कुछ बढ़ूँ और अपनी लाइफ को लेके कि मैं भी सक्सेस पाऊँ और चीज़ें जो हमारे पास नहीं है उस वक्त तो वो भी हो, और ये ऐसी सोचे थी। तो लेकिन सोच से फ़र्क नहीं पड़ता, फ़र्क दो चीज़ों से पड़ता है, एक हमारी कोशिश से और पर दूसरा खुदा की ब्लेसिंग से। और ये दोनों चीज़ें एक टाइम पे एकदम मिल गई, और मेरी कोशिश रही, माँ बाप ने हार्डवर्क किया और मेरे साथ तो खुदा ने ब्लेस किया, और मेरी शादी हो गई। और 2000 में मेरी इंगेजमेंट, मेरी जो वाइफ है वो बोर्न एंड ब्रॉट अप यूके से है, और वो जैसे लड़का देख रहे थे उस टाइम, मेरी भी आज शादी की थी उस टाइम, मेरे घर वाले भी देख रहे थे। घर वाले तो कह रहे थे कि जो भी अच्छा रिश्ता मिले हम करेंगे, तो मैंने कहा ठीक है कर लो, पर मेरी ज़्यादा ख्वाहिश थी कि बाहर बार बाहर हो। तो ये सिलसिला चला, तो अचानक खुदावंद की तरफ से वो जो मेरी वाइफ है यहाँ की, वो रिश्ता देख रहे थे और हमें ज़रूरत थी, और मैं बाहर आना चाहता था। और नहीं सिर्फ ये नहीं कि बाहर आना चाहता था, और उस टाइम उम्र भी थी शादी की, और दोनों मेरे सपने भी थे, हर एक चीज़ मैच कर रही थी। तो ये रीज़न था कि मैं आ गया, झूठ नहीं बोलूँगा। तो ये मेरा एक मोटिव था आने के सो बाद। तुसी आ गए यूके दे विच, किद्दां लगा यूके? ये तो सवाल ना ही पूछो। मैं वीडियोस देखता हूँ बहुत, लोग कहते हैं आलो जी यूके आ गया, देखो यूके जा मजदूरी कर रहे हैं, आ कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, भी आप तो चला गया यूके, सानू कह रहे इतने ना हो। सारे तक के को आई नो बहुत चेंजिंग को काफ़ी हैगी है, और अपने वतन से ज़्यादा हार्डवर्क है। हम अपने देश में इतना हार्डवर्क नहीं करते जितना यहाँ करना पड़ता है, और हर एक चीज़ का बदलाव है। लेकिन मेन बदलाव के तुम्हारे सोच में होना चाहिए भाजी। नहीं, वो भी कर दे ओ मैं सही करना, पांडे भी तो होते। पांडे भी तोंदे हैं, खाना भी बनाते हैं, खुद करना पड़ता सब कुछ, हार्ड है, कुछ भी इजी नहीं है। और पर लाइफ को जीना मैंने यही सीखा, लाइफ यहाँ इंग्लैंड ने मुझे बहुत सिखाया, शायद इंडिया मुझे इतना ना सिखा पाता। सो आंदे फिर तुसी काम भी करन लग पे जी मैं आया, जो मुझे काम की ज़रूरत थी, जैसे हर एक को होती है, हुंदी ऐसे है। हर एक को होती है, मैं आया यहाँ पे काम की ज़रूरत थी, सारे घर चलाना है, फैमिली अब शुरू, शादी हो गई, अब वो बातें नहीं रही कि इंग्लैंड आना है। अब बात सोच बदल गई, अब सोच बदल गई, अब बात लेसन सोच इंग्लैंड आने की नहीं थी, अब रोटी खाने की थी। लेसन मिल गया। लेसन मिल गया कि अब वो चीज़ें नहीं है कि पहले हम बाहर विदेश जाएं, लेकिन अब ये होता है कि हम घर कैसे चलाएं, घर के अपने खर्चे अपनी फैमिली के चलाएं। तो उसके लिए काम, मुझे एक फैक्ट्री में काम मिला, मैंने 2 साल वहाँ पर काम किया लगातार, बहुत हार्ड वर्क था, मैंने दिन रात काफ़ी ओवर टाइम, फिर ओवर टाइम ही करो, काम करो करते करता, पर मैं खुश था भाजी। हर एक चीज़ में मैं, जो भी चीज़ मुझे मिल जाए ना, मैं उस चीज़ में खुश हो जाता हूँ, और क्योंकि मैं ये सोचता हूँ कि खुदा ने मुझे ब्लेस किया है, चाहे हार्ड हो, एक चीज़ है, कोई हार्ड भी हो चाहे ईजी भी हो, मेरा मानना है कि खुदावंद ने जो हमें दे दिया ना, आपके लिए भी, अगर कोई भी आपको लगता है कि आपकी नौकरी या आपकी जॉब मुश्किल है, लेकिन खुदा ने अगर दिए ना, खुदा का शुक्र करें, और मैं उसमें खुश हो जाता हूँ। तो वो चीज़ मिली मुझे, लेकिन अंदर ही अंदर एक चीज़ है, याद आपको मैंने बताया था, 95 में मेरा जीवन था, वो करते कई मौके आए मुझे खुदा के काम करने के लिए, लेकिन मैं नहीं कर पाया, सम रीज़न वो डिले होते रहे होते रहते, वो एंड में मैं यहाँ आ गया, फैक्ट्री में भी काम करने लग गया, काम करता रहा, फिर कहीं ना कहीं वो चीज़ घूमती रही माइंड और दिल में, आत्मा में चलती रही, यार काम तो सेवकाई का चाहिए, होना खुदा का चाहिए सर। करें, प्यार करें लोगों को, प्यार का संदेश दें। तो वो चीज़ फिर 2002 में शुरू हुई, जब मैं एक शख्स से मिला। वो शख्स से मिलता, मुलाकात होनी बड़ी मुश्किल थी, और धीरे धीरे मुलाकात, आपको शायद याद नहीं होगा, वो काफ़ी महीने लग गए थे उस बात होने के लिए, जी लेकिन मुझे थर्ड पर्सन के थ्रू मैसेज आता था, मेरा उस पर्सन के थ्रू मैसेज आता था, किसी न किसी के थ्रू। तो फिर मुलाकात हुई, और ब्रदर डैनी चिरंजी जी से, जी आपसे, थैंक यू। और थ्रू, मेरे फादर ना जानते थे आपको, आप उनको जानते थे, तो उसके थ्रू फिर वो आपने फिर उस देखा, वो आपकी आँख ने देखा था, मुझे तो पता नहीं था, आपने, मुझे याद है आज पहले दिन रेडियो पे जब आपने इंटरव्यू किया, मुझे मेरी रिकॉर्डिंग भी की और मुझे सिखाया भी, और डे फर्स्ट का जब शो था, आप 3 दिन तक मेरे साथ बैठे थे, शायद आपको भी याद नहीं मैनू याद होगा। है। तो वो फर्स्ट डे, वो चीज़ जब मुझे लगता था यार, मेरी फैमिली में कोई भी आज तक कोई आवाज़ बोला ही नहीं रेडियो पे, कभी माइक को नहीं देखा, पहली बार देखा, अरे माइक ऐसा सा होता है, इस तरीके से तारे लगी होती है, ऐसे जाता होता है, तो बोलना कैसे है। तो वो चीज़ उसके बाद से लेके अब तक, वो क्या सर बात। खुदावंद आपको ब्लेस करे। मैं उदा वैसे अपने व्यूअर्स ने भी दसना चाहना कि हैरी ने इन्नी मेहनत की थी कि इतों तक कि ही बिकेम वन ऑफ द टॉप प्रेजेंटर्स थैंक यू सो मच। एंड
ਔਰ ਤੂੰ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਯਾਰ ਐਂਡ ਇੱਥੋਂ ਤਾਈਂ ਕਿ ਆਪਣੇ ਰੋਡ ਸ਼ੋਜ਼ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਜੀ ਅੱਜ ਉਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅੱਜ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਜੀ ਵੀ ਮਤਲਬ ਵੀ ਮੀਟਿੰਗਸ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਦੈਟ ਸਟਾਈਲ ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਐਂਡ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਟਾਈਮ ਸੀਗਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਟਾਈਮ ਸੀ ਔਰ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਕਰੋੜ ਲੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਇਦ ਕਰੋੜ ਵੀ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਤਬਦੀਲ ਹੋਈਆਂ ਜੀ ਜੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਪਣੀ ਦੇਣਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਹੈ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਪਾਸਟ ਕੋ ਛੋੜ ਕੇ ਜੋ ਬੁਰਾਈ ਕਾ ਰਾਸਤਾ ਛੋੜ ਕੇ ਅੱਛਾਈ ਮੇ ਆਏ ਵੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਇੱਕ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਪਾਇਆ ਵੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕੋ ਪਾਇਆ ਵੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੋ ਸੇ ਪਿਆਰ ਕੀਆ ਵੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਜੋ ਆਪਣੋ ਕੋ ਛੋੜਤੇ ਥੇ ਲੇਕਿਨ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤੇ ਲੜਾਈ ਝਗੜੇ ਥੇ ਘਰੋਂ ਮੇਂ ਵੋ ਤਬਦੀਲ ਪਿਆਰ ਮੇਂ ਬਦਲ ਗਏ ਇਹ ਬਦਲੀ ਉਨਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇੱਥੋਂ ਤਾਈਂ ਕਿ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਮਰਡਰ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਰੇਡੀਓ ਸੁਣ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤਬਦੀਲ ਹੋ ਗਈ ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਜੀ ਕਿ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਬਲੈਸਿੰਗ ਖੁਦਾ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਔਰ ਲਾਈਨਾਂ ਤੇ ਲਾਈਨਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਉਦੋਂ ਫੀਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਇਹ ਖੁਦਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਔਰ ਸੋਚ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਤੇ ਕਿ ਖੁਦਾ ਮੁਝੇ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਹਮੇ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਹਮੇ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜੋ ਹਮ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹਮਾਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹ ਫੈਕਟ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਰੇਡੀਓ ਪੇ ਲਗਾ ਸਿਰਫ ਪੈਸੋ ਕੇ ਲੀਏ ਥਾ ਨੌਕਰੀ ਥੀ ਇੱਕ ਜੋਬ ਥੀ ਜੈਸੇ ਆਮ ਜੋਬ ਹੋਤੀ ਹੈ ਕੋਈ ਵੀ ਕਾਮ ਕਰਾ ਲਓ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਚਲੋ ਇੱਕ ਅੱਛਾ ਕਾਮ ਹੈ ਮਿਲੇਗਾ ਲੇਕਿਨ ਉਸਕਾ ਇੰਪੈਕਟ ਇਤਨਾ ਗਹਿਰਾ ਜਾਏਗਾ ਲੋਕੋ ਪਰ ਜਾਂ ਖੁਦ ਬੈਕ ਜਬ ਰਿਵਰਸ ਹਮਾਰੇ ਪਰ ਆਏਗਾ ਔਰ ਕੈਸੇ ਬਦਲੇਗਾ ਇਹ ਬਤਾਨਾ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਔਰ ਭਾਅ ਜੀ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਦ ਇੱਕ ਹੋਰ ਬਤਾਊਂਗਾ ਕੁਛ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜੋ ਆਜ ਵੀ ਘੁਮਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਸਿਰ ਕੋ ਔਰ ਬਦਲ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕੁਛ ਐਸੇ ਜੋ ਰੇਡੀਓ ਸੁਣਦੇ ਥੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਾਫੀ ਹਮ ਦੇਖਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਥੇ ਲੋਕੋ ਕੋ ਕਿ ਇਹ ਕੌਣ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਹਾਂ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿਸ ਹਾਲਾਤ ਮੇਂ ਹੈ ਕਿਸ ਗਰੀਬੀ ਮੇਂ ਹੈ ਕਿਸ ਮੁਸੀਬਤ ਮੇਂ ਹੈ ਕਿਸ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਮੇਂ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਵੋ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਰੇਡੀਓ ਆਵਾਜ਼ ਕੇ ਜ਼ਰੀਏ ਜੁੜਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਔਰ ਵੋ ਆਵਾਜ਼ ਮੇਂ ਹਮ ਜੋ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਵੋ ਹਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹਮਾਰੀ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਜੋ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਵੋ ਕਲਾਮ ਸੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕੇ ਵਚਨੋਂ ਸੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਔਰ ਵੋ ਵਚਨ ਹਮ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੈ ਹਮਾਰੇ ਥਰੂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਔਰ ਹਮੇ ਯੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਹਾਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਰਿਸੀਵ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਹੈ ਵੋ ਜਬ ਰਿਸੀਵ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਵੋ ਉਸਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ ਜੋ ਇੰਪੈਕਟ ਪੜ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਸਰ ਪੜ ਰਿਹਾ ਹੈ ਔਰ ਵੋ ਬਹੁਤ ਗਹਿਰਾ ਪੜ ਰਿਹਾ ਔਰ ਉਨਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਜੋ ਬਦਲ ਰਹੀ ਹੈ ਖੁਦਾਵੰਦ ਮੇਂ ਵੋ ਅੱਗੇ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਔਰ ਨੇਕ ਨੀਤੀ ਸੇ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਅਨੰਤ ਜੀਵਨ ਪਾ ਰਹੇ ਹੈ ਤੋ ਯੇ ਬਹੁਤ ਇੰਪੈਕਟ ਹੈ ਮੁਝੇ ਕੁਛ ਐਸੇ ਲਿਸਨਰਸ ਅਬ ਮਿਲੇ ਹੈ ਜਬ ਅਨਫੋਰਚੁਨੇਟਲੀ ਹਮਾਰਾ ਜੋ ਰੇਡੀਓ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਪਾਇਆ ਜਾਂ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲਿਸਨਰਸ ਮੇਰੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਕੇ ਜ਼ਰੀਏ ਸੇ ਜਾਂ ਦੂਸਰੇ ਮਾਧਿਅਮ ਸੇ ਫੋਨ ਸੇ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਲੈ ਕਰ ਆਤੇ ਹੈ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਨੇ ਮੁਝੇ ਇੰਡੀਆ ਸੇ ਵੀ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸੇ ਵੀ ਕਾਲ ਕੀਆ ਹਰੀ ਭਾਈ ਆਪ ਵਹੀ ਹੈ ਜੋ ਦਾ ਵੋਇਸ ਏਸ਼ੀਆ ਪੇ ਕਾਮ ਕਰਤੇ ਥੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਵਹੀ ਹੂੰ ਹਮ ਆਪਕਾ ਰੇਡੀਓ ਸੁਣਤੇ ਥੇ ਹਮ ਸਕੂਲ ਮੇਂ ਪੜ੍ਹਤੇ ਥੇ ਦਸਵੀਂ ਕਲਾਸ ਮੇਂ ਪੜ੍ਹਤੇ ਥੇ ਟੈਂਥ ਮੇਂ ਪੜ੍ਹਤੇ ਥੇ ਏਟਥ ਮੇਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਥੇ ਜਬ ਆਪਕੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੋ ਸੁਣਤੇ ਥੇ ਤੋ ਮੈਨੂੰ ਅੱਛਾ ਲਗਾ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਹਾਂ ਦੇਖੋ ਇਤਨੀ ਦੂਰ ਸੇ ਤੁਮ ਸੁਣ ਅਭੀ ਵੀ ਤੁਮੇ ਯਾਦ ਹੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਕਹਤੇ ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਮਾਰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੁਝੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਯਾਦ ਰੱਖਾ ਜਾਂ ਰੇਡੀਓ ਕਾ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਸਭ ਕੋ ਯਾਦ ਰੱਖਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜੋ ਵੀ ਬੋਲਤੇ ਕਹਿਤੇ ਹੈ ਕਿ ਹਰੀ ਭਾਈ ਹਮਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ ਬਹੁਤ ਗਹਿਰਾ ਅਸਰ ਪੜਾ ਉਨਕੀ ਗਵਾਹੀਆਂ ਹੀ ਮੈਂ ਬਤਾਤਾ ਹੂੰ ਜੋ ਮੁਝੇ ਬਦਲਤੀ ਹੈ ਉਨਕੀ ਗਵਾਹੀਆਂ ਮੁਝੇ ਬਦਲਤੀ ਹੈ ਕਹਿਤੇ ਹਰੀ ਭਾਈ ਮੈਂ ਆਪਕੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੋ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਹੈ ਕਹਿਤੀ ਮੈਂ ਸੁਣਤੀ ਥੀ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਰੇਡੀਓ ਸੁਣਤੀ ਥੀ ਜੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕਮਰੇ ਮੇਂ ਤੇ ਅੱਠਵੀਂ ਦਸਵੀਂ ਮੇਂ ਥੀ ਮੇਰੇ ਅੱਬੂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਤੀ ਥੀ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਅੱਬੂ ਕਹਿਤੇ ਥੇ ਇਧਰ ਮੇਰੇ ਬੈਠੇ ਥੇ ਰੇਡੀਓ ਸੁਣਤੇ ਥੇ ਉਨਕੇ ਅੱਬੂ ਜੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇਂ ਉਹ ਆ ਕੇ ਕਹਿਤੇ ਥੇ ਇਧਰ ਬੈਠ ਕੇ ਇਧਰ ਵਚਨ ਕਾ ਟਾਈਮ ਆ ਗਿਆ ਸੁਣੋ ਹੈਰੀ ਆਨੇ ਵਾਲਾ ਗਾ ਵਚਨ ਦੇਣੇ ਲਗਾ ਤੋ ਕਹਿਤੀ ਅੱਛਾ ਕਹਿਤੀ ਮੁਝੇ ਇਤਨੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਥੀ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਕਿਆ ਕਹਿਤੇ ਥੇ ਪਰ ਮੈਂ ਸਮਝਤੀ ਥੀ ਵਚਨ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈਰੀ ਕੋ ਕਹਿਤੀ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਤੀ ਥੀ ਆਪਸੇ ਕਿ ਆਪ ਅੱਛਾ ਬੋਲਤੇ ਹੈ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਤੇ ਹੈ ਐਸੀ ਬਾਤੇ ਤੋ ਕਹਿਤੀ ਮੈਂ ਨਾ ਇੱਕ ਜਬ ਆਪ ਬੋਲਤੇ ਥੇ ਮੈਂ ਉਹ ਲਿਖਤੀ ਥੀ ਪੇਪਰ ਪੇ ਲਿਖਤੀ ਥੀ ਵਚਨ ਲਿਖਤੀ ਥੀ ਕਹਿਤੀ ਸਾਰੇ ਬਾਈਬਲ ਕੀ ਵਰਸੀਜ਼ ਜਾਂ ਕੁਛ ਆਪਣੇ ਅੱਛੀ ਬਾਤੇਂ ਕਰਨੀ ਕਹਿਤੀ ਮੈਨੇ ਅੱਬੂ ਕੇ ਲਈ ਲਿਖਣਾ ਔਰ ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਨਕੋ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੋ ਫਿਰ ਕਹਿਤੀ ਜਬ ਜਬ ਆਪ ਆਤੇ ਥੇ ਤੋ ਮੈਂ ਵਚਨ ਟਾਈਮ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਲਿਖਤੀ ਥੀ ਉਸਨੇ ਆਪਣੀ ਡਾਇਰੀ ਬਣਾ ਲਈ ਥੀ ਇੱਕ ਵਚਨੋ ਕੀ 2000 ਤਕਰੀਬਨ ਇਹ 9 ਕੀ 8 ਕੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਐਸੀ 7 ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਉਸ ਟਾਈਮ ਕੀ ਜਬ ਹਮ ਤੋ ਉਸਸੇ ਵੀ ਪਹਿਲੇ ਕੀ ਬਾਤੇਂ ਕਰ ਰਹੇ ਥੇ ਲੇਕਿਨ ਜਬ ਉਹਨੇ ਅੱਬੂ ਨੇ ਸੁਣਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਆ ਆਜ ਕਹਿਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਅੱਛਾ ਤੋ ਕਹਿਤੇ ਭਾਈ ਅਭੀ ਕੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣੋਗੇ ਆਜ ਵਹੀ ਵਚਨੋ ਸੇ ਮੈਂ ਪੂਰੇ ਚਰਚ ਕੋ ਲੀਡ ਕਰਤੀ ਹੂੰ ਯੂਥ ਕੋ ਲੀਡ ਕਰ ਰਹੀ ਹੂੰ ਤੋ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੋ ਵਚਨ ਕੈਸੇ ਕਹਿਤੀ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਡਾਇਰੀ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਨੇ ਆਪਣੀ ਵੋ 10 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਵਾਲੀ ਡਾਇਰੀ ਕੀ ਫੋਟੋਵੇਂ ਖਿੱਚ ਕੇ ਮੇਰੇ ਕੋ ਵਟਸਐਪ ਕੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਸੇਮ ਟਾਈਮ ਪੇ ਸੇਮ ਚੀਜ਼ ਇੰਡੀਆ ਮੇਂ ਵੀ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਅਬ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਲਾ ਇੰਡੀਆ ਕੋ ਨਹੀਂ ਜਾਣਤਾ ਇੰਡੀਆ ਵਾਲਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੋ ਨਹੀਂ ਜਾਣਤਾ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਉਨਕੋ ਨਹੀਂ ਜਾਣਤਾ ਵੋ ਮੁਝੇ ਜਾਣਤੇ ਹੈ
ठीक है, मुझे ये नहीं पता वो कौन है, लेकिन वो ये जानते हैं कि जो बताने वाला है वो उसको जानते हैं। सो कहने का मतलब है एक के जरिए हम कितने लिंक में जुड़े हुए हैं। और वो इंडिया वाली लड़की ने भी एग्जैक्टली सेम स्टोरी बताई मुझे। कहती है भाई मैं भी 8वीं 10वीं पढ़ती थी, मेरी कहती मैं फ़ेल हो गई, घर वालों ने घर बटा दिया मेरे को, और मैं पढ़ाई के लिए मुझको इजाज़त नहीं मिल रही थी, तो मेरे पास कोई इंटरटेनमेंट नहीं था, मोबाइल वगैरह भी ऐसा नहीं था, तो मैं अपनी लाइफ क्या इतनी डिस्प्रेस कहती कि मैं डिसअपॉइंटेड हो गई, डिप्रेशन में चली गई। तो कहती मैं फिर मेरे आपका प्रोग्राम अचानक लग गया रेडियो पे, मैं सुनती रही, मुझे अब जाके फीडबैक हो रहा है उनका, 10 साल के बाद फीडबैक हो रहा है। तो कहती वो मैं सुनती रही, उसके बाद कहती मैं आप जो वचन देते थे ना, कहती मैं वो मसीह में नहीं है, वो और किसी धर्म में है, तो वो लिखती थी सारी बातें, कहती मुझे सिर्फ बातें अच्छी लगती थी आपकी, और जबकि मैंने कहा वो बातें मेरी नहीं थी, वो तो कहीं और से ली गई थी, खुदा के कलाम की बातें थी। तो वो कहती मैं लिखते लिखते डायरी में, वो डायरी उसने भरी हुई है पेजों से, तो कहती आज भी मेरे पास खुदा का कलाम नहीं है, यकीन जानो आज भी मैं स्ट्रेंथ वो उस बुक से ही ले पढ़ती हूँ, आज भी कहती मैं कहा चलो मैं खुदा ने अगर चाहा तो मैं तुम्हें एक भेजूंगा खुदा का वचन, कहती नहीं पर मैं वो पढ़ती हूँ ना मुझे वो याद आता है, कहती आज भी मुझे स्ट्रेंथ मिलती है, और आप भी, और आज वो सबसे ब्लेस्ड लड़की है वो, और जहाँ पे उसने कहती मेरे रिश्तेदारों ने कह दिया तो उनकी मम्मी पढ़ती नहीं है, ये कुछ नहीं होगी घर में है ये वो, कहती लेकिन उस कलाम से मैंने पढ़ पढ़ के ऐसा जीवन बदला, खुदा ने मेरा जीवन बदला, मैं फिर घर से ही स्टडी करनी शुरू की, वहीं से मैंने सीखा कलाम से सारी बातें, और आज कहती मैंने अपने MA भी की, और मेरी डॉक्टर से शादी हुई है, और एक बहुत अच्छे घर में, बड़े घर में अपनी फैमिली के साथ खुश है, लेकिन आज भी वो जुड़ी हुई है। प्रेज गॉड। ये हर स्टोरीज तो अपनी बहुत है, बहुत और टाइम अपना थोड़ा हैगा, और मैं तेरे कई हल गल्ला करनिया सी और करूँगा जरूर, पर मैं चाहना है कि इस वेले तू भी जिन्हें भी अपने व्यूअर्स है और थोड़े कि याद जौंका जे जिदा कहते होंगे भी आप लैके आईए कि उन्होंने तुम गलबात करो जी जी, और खुदा का कलाम जरूर सानू शेयर करो जी जरूर। थैंक यू वेरी मच। देखो मैंने शुरू में कहा था एक शाहरुख खान का डायलॉग मारा था, बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती है, आज भी एक छोटी सी बात करनी है, कोई बड़ी बात नहीं करनी, समझने वाले छोटी बातें भी समझ जाएंगे, ना समझने वाले बड़ी बातों को भी नहीं समझेंगे, छोटी सी बात करूँगा, मैंने छोटी छोटी बातें करके मैं खुदा ने मुझे बहुत ब्लेस किया, छोटी छोटी वचन खुदा के कलाम के पढ़ के खुदा ने मुझे ब्लेस किया, छोटे छोटे काम मैंने कोशिश की है कि मैं अच्छा काम करूँ, कोशिश की है कि मैं छोटी छोटी भलाई करूँ, और छोटी छोटी चीज़ों से ही मैं आगे आया हूँ, तो बहुत ज़रूरी है। मैं भी छोटी बात करूँगा, आपसे ज़्यादा नहीं करूँगा, मुझे पता है टाइम ज़्यादा ले लिया, छोटी सी बात याद रखना, बस यही कहूँगा, ये छोटी सी चीज़ें, ये छोटी बातें हमारी ज़िंदगी को बहुत बदल देती हैं, ज़िंदगी के ऊपर बहुत बड़ा असर करती हैं छोटी छोटी बातें, और ये छोटी छोटी बातें खुदा के कलाम से ही हैं, ये छोटी छोटी बातें खुदा से ही है, ये छोटी छोटी बातें खुदा से जुड़कर ही हैं। तो यही मैं कहूँगा कि अपने परिवार में हम खुदा में जुड़े रहे, जब तक हम एक खुदा में नहीं हैं तब तक हम कोई भी चीज़ पर कहते कि सफल नहीं हो सकते। बहुत ज़रूरी है कि हम एक हों, घर में मिलकर प्रार्थना करें, खुदा का नाम लें, बस इतना ही है, ज़्यादा बड़ी बड़ा नहीं करना, 4-5 मिनट एक बार परिवार को अपने इकट्ठा करें, और इकट्ठा करके शाम को या सुबह जब भी टाइम मिलता है सभी बैठकर थोड़ी देर के लिए खुदावंद का नाम ज़रूर लें और दुआ करें, तब देखना आपका, हस्बैंड वाइफ का, बच्चों का, माँ बाप का, बहन भाई का, रिश्तेदारों का, ताया ताई, चाचा मामी, सबका एक मन होगा, जब एक मन होगा तब एक डिसीज़न होगा, तब एक राय होगी, तब एक रूह होगा, तो एक ही बात होगी और एक ही डायरेक्शन होगी और एक ही रास्ता होगा, और जब एक खुदा के अंदर नहीं होंगे, एक हमें गाइडेंस नहीं मिलेगी, तो हम डिफरेंट डिफरेंट सोच और डिफरेंट डिफरेंट वेज होंगे। हो सकता है कि आज हमारे ही भाई बहनों के अपने एक ही घर में रहते हुए सोचे फ़र्क हो सकता है कि हम एक ही परिवार में रहते हुए हमारा बोलना फ़र्क हो, हमारी सोचे फ़र्क हो, हमारे काम फ़र्क हो, और हमारे डिसीज़न फ़र्क हो, लेकिन जब हम एक ही गुरु के अंदर शिक्षा लेते हैं, तो एक ही मेथड सीखते हैं, एक ही फार्मूला सीखते हैं, तो सवाल जो भी कितना भी मुश्किल हो उसको हल करने का एक ही मेथड अपनाएंगे तो वो हल होगा, नहीं तो डिफरेंट मेथड से कोई जल्दी सीखेगा, कोई लेट सीखेगा, कोई कैसे सीखेगा। ये मैं कहूँगा, छोटी सी बात आपसे कहूँगा कि छोटी छोटी बातों ने
छोटे छोटे डिसीज़न ने और मेरी ज़िंदगी को बदल दिया है, मेरी ज़िंदगी पर बहुत गहरा फर्क असर पड़ा है, तो आपकी भी ज़िंदगी पर भी पड़ेगा। हो सके तो छोटी छोटी बातों को इग्नोर भी करना बहुत ज़रूरी है। इग्नोर करना बल्कि उसे भूल जाए, माफ़ करें, छोटी छोटी गलतियों को भी माफ़ कर दें अपनों को। ये सब चीज़ें मैंने खुदा से सीखी, खुदा के कलाम से सीखी हैं, क्योंकि हमारी ज़िंदगी को अगर कोई बड़ी चीज़ें ख़राब करती हैं, हमारे कभी भी खेत को ना, बड़े बड़े खेतों को हाथी ख़राब नहीं करते, कभी कोई भी हाथी आपने खेत को ख़राब करते नहीं देखा होगा, लेकिन छोटी छोटी लोमड़ियाँ खेत को ख़राब कर देती हैं, फसल को ख़राब कर देती है, छोटी छोटी बातें, छोटी छोटी कहते हैं कि किसी को पिन मार देना या कुछ कर देना, ये कर देना वो कर देना, ये चीज़ों को ख़राब कर देती है छोटी छोटी बातें। तो कोशिश करें कि इन चीज़ों को इग्नोर करें, इग्नोर का मतलब माफ़ करें और खुदा में अपने आप को दें और खुदा में रहें, तो खुदा बहुत ब्लेस करेगा। और ये चीज़ें तब तक हम ओवर नहीं पा सकते, तब तक हम मुश्किलातों से, दुख से, तकलीफ़ों से, बीमारी से हम आगे नहीं निकल सकते, जब तक हम खुदावंद की गहराई में ना हो, जब तक हम खुदा को ना जाने। खुदा के बारे में सभी जानते हैं, खुदा को बहुत कम लोग जानते हैं। बहुत ज़रूरी है खुदा को जानना। प्रधानमंत्री को, देश के, हमारे देश के, किसी भी देश के प्रधानमंत्री के बारे में सभी जानते हैं। इंटरनेट पे सारी इन्फॉर्मेशन ले लो, लोगों से पूछ लो, न्यूज़पेपर में पढ़ लो, लेकिन उनको कौन जानता है? वो उठते कब हैं? वो एक कप चाय में कितनी चीनी लेते हैं वो, ठीक है? उनका फेवरेट कलर कौन सा है, या वो कौन से टाइम पे कौन से कपड़े पहनना पसंद करते हैं? ये उनके अपने वो लोग होते हैं जो उनके साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय गुजारते हैं। ऐसे ही परमेश्वर के बारे में सभी जानते हैं, खुदावंद को वो जानते खुदा को सिर्फ वो ही जानते हैं जो उसके साथ टाइम स्पेंड करते हैं। तो अगर आप और मैं खुदा के साथ टाइम स्पेंड करेंगे, आप और मैं अगर खुदा की हुज़ूर में अपने आप को देंगे, तो खुदा को जानेंगे। जिस दिन हम खुदा को जानेंगे ना, उस दिन हम अपने भाई को जानेंगे, उस दिन हम अपनी बहन को, अपने माँ बाप को, अपने पड़ोसी को, अपने देश को, अपने लोगों को जानेंगे। तो खुदा की नज़र से देखना बहुत ज़रूरी है। अपनी नज़र से देखते हैं तो हमें लगता है ये इंडिया है, ये पाकिस्तानी है, ये इंडियन है, ये हिंदू है, ये मुस्लिम है, ये सिख है, ये ईसाई है, ये छोटी जात है, ये बड़ी जात है, ये ऐसा है, वे वैसा है, ये हमारी नज़र है। लेकिन जब खुदावंद की नज़र होगी तो कुछ नहीं नज़र आएगा, उसको सिर्फ़ एक जगत नज़र आता है, दुनिया नज़र आती है। तभी तो कहा तभी तो खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा ने जहाँ से ऐसा प्यार किया कि उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई इस पर विश्वास करे वो नाश ना हो बल्कि हमेशा का जीवन पाए। जगत से, उस जगत में ना तो इंडिया दिख रहा था, ना पाकिस्तान, ना इंग्लैंड, ना अमेरिका, उसमें ना तो कोई धर्म दिख रहा था, ना उसमें कोई छोटा बड़ा दिख रहा था, ना कोई अमीर गरीब दिख रहा था, ना कोई किसी भी भेदभाव का दिख रहा था। उसे जगत में सिर्फ अपने लोग, अपने बच्चे दिख रहे थे। और इसी तरह जब हम खुदा में होंगे तो उसकी नज़र से देखेंगे तो हमें भी वो रंग दिखेगा, एक दिखेंगे, इंसान दिखेंगे। और इंसान से मोहब्बत करो, इस जगत से प्यार करो। थैंक यू, आमीन। थैंक यू, बहुत ही बहुत शुक्रिया हैरी, तू अपना कीमती वक्त कट के आया हैगा, और मैं चाहूँगा कि तू ज़रूर वापस भी आना, क्योंकि आप कई गल्लां हल करनियां जी, और नेक्स्ट टाइम आप करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। थैंक यू वेरी मच, आपने जो टाइम दिया, गॉड ब्लेस यू। आपका भी, जो मुझे सुना, गलती हुई तो माफ़ कर देना। थैंक यू हैरी जी, दी लाइफ एक सक्सेस स्टोरी है, अज प्रभु की बरकत नाल खूब इंजॉय कर रहा है लाइफ। हैरी जी एक बाप है, हस्बैंड है, बट अबव ऑल खुदा यीशु मसीह का एक चेला है, अ फॉलोअर ऑफ जीसस क्राइस्ट। John chapter 1 verse 12 which likha, yet to all who did receive him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God. Par sare khuda de bacche hain. Hari ji bahut hi acche insaan hai gaya aur idda hi rahe. That's all I have time for. Shukriya meherbani. Thank you for joining me. Until next time, Jai Masih ki. Yaad rakhna notification button nu on kar lena aur channel nu subscribe zarur karna. Agle program nu miss nahi karna. Dekhte raho aur barkat pao. Jai Masih ki.